तो हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शाहिद और आप सब देख रहे हैं हम सबका चैनल टेक्निकल एज के। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं 3D रिंगटोन्स के बारे में। दोस्तों आजकल जमाना चल रहा है, काफी ज्यादा 3D लोग कर रहे हैं। चलो मैं भी क्यों ना, मैं सोचा कि मैं भी अपने व्यूवर्स को बताऊं कि 3D रिंगटोन्स कैसे लगाते हैं अपने फोन में। और दोस्तों इस वीडियो में हम 3D रिंगटोन्स के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आप भी इंटरेस्ट लेते हो 3D रिंगटोन में तो हमारी वीडियो एंड तक फॉलो करिए और पूरी जो सेटिंग्स वगैरह होती है वो समझ लीजिए 3D रिंगटोन्स की क्या क्या होती हैं। तो एनी मोर टाइम आपको चलते हैं फिर हमारे फोन की स्क्रीन पर और वहीं पे आपको पूरा प्रोसेस समझा देते हैं। तो लेट्स गो फॉर स्टार्ट। तो दोस्तों आपको सबसे पहले प्ले स्टोर में जाना पड़ेगा आपके फ़ोन में 3D रिंगटोन्स लगाने के लिए। तो दोस्तों हमें प्ले स्टोर में जाके एक एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेनी है, जो कि आप स्क्रीन पे यहाँ पर देख सकते हो। दोस्तों इसका नाम है 3D साउंड रिंगटोन। दोस्तों ये आपको प्ले स्टोर पे आसानी से मिल जाएगी और इसको यहाँ से ओपन कर लेते हैं। दोस्तों ओपन करने के बाद दोस्तों कुछ इस तरह से इसका इंटरफेस होगा। और दोस्तों यहाँ पर आप जब क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर रिंगटोन्स लगाने का ऑप्शन मिल जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आप ऑप्शन पे क्लिक करोगे इस वाले पे तो आपके फ़ोन में रिंगटोन्स लग जाएगी, ये 3D रिंगटोन्स। और दोस्तों यहाँ पर आप क्लिक करोगे जब, तो दोस्तों आपको यहाँ पर नंबर की लिस्ट दिखेगी। आप जाओ जौन से मर्जी नंबर पे, आप एक ही नंबर पे भी चाहे लगाना चाहो तो लगा सकते हो रिंगटोन। और दोस्तों यहाँ पर आप मैसेज में भी लगा सकते हो, अलार्म में भी लगा सकते हो दोस्तों। और दोस्तों यहाँ पर आपको इस वाले ऑप्शन में जब क्लिक करोगे रिंगटोन लगाने के लिए तो आपसे परमिशन मांगेगा। दोस्तों यहाँ पर आप इसको परमिशन दे दीजिएगा, इसको अच्छे से परमिशन दे दीजिएगा, तभी ये अच्छे से काम करेगा आपके फ़ोन में, नहीं तो नहीं करेगा। और दोस्तों यहाँ पर काम की जो बात है एक और मैं आपको ज़रूरी है वो बता दूँ। यहाँ पर आप दोस्तों बॉलीवुड सॉन्ग्स होते हैं जो, उनके रिंगटोन्स नहीं लगा सकते हो। दोस्तों यहाँ पर आपको कई सारी रिंगटोन्स मिल जाएंगी इसके अलावा बॉलीवुड को छोड़ के, जैसे कि साज होते हैं ना, जैसे मिक्स वगैरह साज होते हैं, जैसे कि ये बादल का साज हो गया, जैसे कि इस तरह की 3D रिंगटोन्स आपको बहुत सारी मिल जाएंगी यहाँ पर अलग अलग तरीके की। दोस्तों यहाँ पर मैं यहाँ पे आपको चला के नहीं दिखा सकता हूँ क्योंकि यूट्यूब में कॉपीराइट का सिस्टम थोड़ा चल रहा है आजकल ज़्यादा, तो मैं इसको आपको चला कर नहीं दिखा सकता हूँ। लेकिन हाँ दोस्तों आप अपने फ़ोन में इसको इंस्टॉल करके अच्छे से चला के देख लीजिए। आपको यहाँ पर कोई भी पसंद आती है आप वहाँ से लगा सकते हो। दोस्तों यहाँ इस वाले ऑप्शन पर अगर क्लिक करोगे आप तो ये रिंगटोन से जो ऑन हो जाएगी, ये चलने लगेगी। और दोस्तों यहाँ से तो आप लगा ही सकते हो। इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके कैसे क्या लगानी है मैंने आपको बता दी है। दोस्तों आशा करता हूँ आप समझ चुके होंगे, अगर समझ गए तो वीडियो को लाइक जरूर करें और हाँ शेयर वगैरह भी कर लो यार। तो दोस्तों आशा करते हैं आपको वीडियो बहुत ज्यादा पसंद आई होगी और रिंगटोन्स भी अगर पसंद आई हो तो हमारी जो वीडियो है अपने दोस्तों के पास शेयर कर सकते हो और हाँ लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। और जल्दी मिलेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के ख्याल रखिएगा अपना और अपनों का बहुत सारा। हमारी हमारी बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो आ रही है, उसको देखना मत भूलिएगा और ये दो नेक्स्ट वीडियो जरूर देखें। तब तक के लिए गुड बाय, टाटा।